ये है हमारा भैंस का बच्चा। ये गपा गप दूध पीता है। देखो, हम खुला छोड़ा, हमारे पीछे पीछे भाग के आता है। है क्या कोई ऐसा पीता है क्या? हमारा भैंस का बच्चा देखो कैसा पीता है। देखो देखो, हमारे पीछे पीछे आएगा। देखो ये आया, देखो ये आया, देखो ये हमारे पीछे पीछे भागता है। ये हमारे पीछे पीछे भागता है। ये हमको पहचानता है। उसको मालूम है उसका टाइम हो गया है तो दूध पीना है। हमको बराबर पहचानता है। देखो हमारे पीछे ही आता है। देखो फारूक कुरैशी डेयरी फार्म।